लेके आ परी कुछ। कच्चा आलू वैसा नहीं है कुछ। ये तो आलू कुछ। टॉफ़ी ले मेरी ड्रो में देख क्या टॉफ़ी रखी होगी वो लेके आ। हाँ टॉफ़ी का पैकेट होगा देखना है। ऊपर वाली में देखना शायद। हाँ शायद हो, नहीं तो मैं खिला चुका हूँ। मैं अभी ला रहा हूँ। ये हम लोग खाएंगे मिलके कुरकुरे।
हाँ क्या?